ये बंदा पत्थरों के बीच खुदाई कर रहा होता है, तभी इसे कुछ चमकीली चीज दिखाई देती है, जिससे यह बंदा उस पर लाइट को मारता है। उसके बाद इसे पता चलता है कि यह पत्थर नहीं कुछ और ही चीज है। तभी यह बंदा सोचता है कि क्यों ना इसे निकाला जाए और अमीर बन जाया जाए, जिससे यह बंदा इसके नीचे खुदाई करने लगता है चीनी तौड़ी से और उसके बगल में भी, क्योंकि यह बंदा इस चीज को निकाल करके बहुत ही अमीर और करोड़पति बनने वाला था। लेकिन इसको क्या पता था कि इसकी किस्मत आज साथ नहीं देने वाली है। हर बार कोई करोड़पति नहीं भिखारी भी बन जाता है। लेकिन जब यह बंदा उस चीज को निकाल लेता है तो उसके अंदर से कुछ ऐसा निकला जिसको देखने के बाद आपके तो होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं बाकी यूट्यूबर की तरह अपनी वीडियो में मम्मी पापा की कसम नहीं देता, इसलिए अपना छोटा भाई समझकर इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपना प्यारा सा नाम कमेंट में बता दो। ये एक नीले कलर का हीरा होता है जो कि यह बंदा पा जाता है और बहुत ही खुश हो जाता है, क्योंकि इससे पहले किसी ने नहीं पाई थी।